क्योंकि अपने को क्या चाहिए भाई, एक राइडर को क्या चाहिए, रोड चाहिए। तो भाई ब्रेकिंग भी सही है बाइक की, अगर आपको ब्रेकिंग करने आता है तो। चेक करते कितना जाता है फर्स्ट गियर। देख सकते हो भाई कि कैसा क्रैकल आ रहा है। ये क्या हो रहा है? हेलो एवरीबॉडी, दिस इज शुभम उपाध्याय एंड यू आर वाचिंग ऑन मेडल। तो कैसे हो यार आप लोग? देखो मैं इस पर रिफ्लेक्ट कर रहा हूँ भाई, तो अपना ये ब्लैक क्रोम हो चुका है। अगर आपको नहीं पता है तो आप मेरे सारे व्लॉग्स देख सकते हो, उसमें आपको पता चलेगा। तो अभी मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। तो काफ़ी लाउड हो गया है यार अपना बाइक। आप चेक कर सकते हो, पिछले व्लॉग पे मैंने ये दिखाया था कि मैंने इसमें क्या क्या फिट किया हुआ है। एग्जॉस्ट के साथ एयर फिल्टर और इरिडियम स्पार्क प्लग्स। तो देखो भाई अपने बीस्ट को देख लो। अभी चलते हैं हम एक राइड पे। तो भाई बाइक बहुत मज़ेदार हो चुकी है एकदम, मतलब बहुत मज़ा आ रहा है अब इसको चलाने में। इसका थ्रॉटल रिस्पांस तो भाई गजब ही बढ़ चुका है। आप आरपीएम देखेंगे तो ये तुरंत हिट कर रहा है इरिडियम स्पार्क प्लग लगाने के बाद। तो काफ़ी मज़ा आ रहा है। तो अब हम चलते हैं कहीं घूमने फिरने। मैंने कुछ सोचा भी नहीं है कि मैं कहाँ जा रहा हूँ, लेकिन मेरे को एक रोड पता है, वहाँ पे सनसेट बहुत अच्छा है, तो वहीं पे चल रहे हैं अभी हम। थोड़ा दूर है पर मज़ेदार जगह है बहुत। भाई बहुत जोरदार है इसका। थोड़े मोड़े ख़राब हैं, अदरवाइज़ बहुत मस्त रोड है ये। इधर चलाने में बहुत अच्छा लगता है मेरे को, क्योंकि अपने को क्या चाहिए भाई, एक राइडर को क्या चाहिए, रोड चाहिए। भाई रोड ही नहीं होगा तो आदमी चलाएगा किधर? भाई इधर स्पीड तो बहुत हो जाता है अपना, पर ज़्यादा स्पीडिंग भी सही नहीं है, इसलिए 100 तक ही चलाते हैं। क्योंकि ये थोड़ा विलेज कनेक्टेड एरिया है, तो यहाँ कहीं से कोई भी आ सकता है, कुछ कंफर्म नहीं है किसी का। आई होप आपको इस एग्जॉस्ट का आवाज़ कंटिन्यू आ रहा होगा कि कितना मतलब मज़ेदार है। भाई ये एग्जॉस्ट लेने का यही रीज़न था भाई कि मेरे को इसलिए ये लेना था, क्योंकि अगर मैं इसको ट्रैफिक वगैरह में लेके जाता हूँ तो ये एकदम भाई नॉर्मल है, स्टॉक जैसा साउंड है, बिल्कुल साउंड नहीं आता। अगर आप थ्रॉटल नहीं खींचेंगे तो भाई आपका बाइक साउंड ही नहीं देगा। ये भाई बहुत बढ़िया चीज़ है इसमें। भाई स्ट्रेस तो मिलता है यहाँ पे थोड़ा। अपने बाइक में टायर का सीन है भाई, तो टायर की वजह से मैं इसको ज़्यादा स्पीड तो नहीं कर सकता, क्योंकि टायर घिस चुका है, थोड़ा उसका ग्रिप वगैरह कम हो गया है, इसलिए अपने को टायर भी चेंज करना है। टायर चेंज करने के बाद आई होप थोड़ा अच्छा हो जाएगा। रोड बहुत ज़ोरदार है, लेकिन क्या है कि थोड़ा थोड़ा बम्प है बीच में।
ज़्यादा तेज चला ही नहीं सकते इस रोड पे ना, थोड़ा सा लोग भी है। थोड़ा वाइड रोड होता ना, बहुत वाइड, जितना भी है इसका डबल होता तो मैं इसमें भाई खींच देता, लेकिन अपनी जगह पे ऐसा रोड ही नहीं है तो मैं इसको चला ही नहीं सकता ना, मैं कभी रिस्क लेता हूँ। तो भाई ब्रेकिंग भी सही है बाइक की, अगर आपको ब्रेकिंग करने आता है तो। भाई देख रहे हो इधर कितना अच्छा व्यू है भाई, एक नंबर भाई। तो भाई मैं भी सोच रहा हूँ ना, इसको एक बार चेक करता हूँ कि ये सेकंड गियर पे कितना जा रहा है और फर्स्ट गियर पे कितना जा रहा है। यहाँ से चेक करते हैं, अपना बाइक अभी फर्स्ट गियर पे है, चेक करते हैं कितना जाता है। फर्स्ट गियर 70, सेकेंड गियर 100, थर्ड गियर 120। बस अब मैं चेक नहीं कर रहा इसके आगे। टायर थोड़ा ख़त्म है ना, तो थोड़ा कॉन्फिडेंस नहीं आता यार कि मतलब एक बार को खींच ही दे लीन करके। अब आ गया है भाई पहाड़ चढ़ने का रास्ता। देख सकते हो भाई कि कैसा क्रैकल आ रहा है। तो क्रैकल के लिए बहुत आसान है, आरपीएम खींचो और भाई 1% एक्सेलरेशन लेके रखो, और भाई वो 4000 तक बढ़िया क्रैकल आएगा। 4000 से जैसे नीचे आएगा आरपीएम, क्रैकल्स ख़त्म। देखो जैसे 4000 तक आते ही वो ख़त्म हो जाता है। ये देखो भाई बंदर, को देख के तो मैंने थ्रॉटल छोड़ दिया भाई, डर जाता क्योंकि वो उसके लिए तो न्यू है भाई GT 650, इंसानों के लिए तो पुराना है। देखा भाई कैसे क्रैकल्स आते हैं। रोड है बहुत खतरनाक रोड। भाई गियर ही फंस गया था, ये क्या हो रहा है। आ गए हैं भाई, बहुत ही जोरदार। और भी ऊपर है भाई, पर उतना ऊपर मैं नहीं जा रहा, अपन चलते हैं इसी साइड से।
क्योंकि इतना ऊपर जाके अभी हम करेंगे क्या, क्योंकि अपने को यहीं पे अच्छा लगता है, ये अच्छा प्लेस है भाई। यहाँ पे बाइक है पहले से किसी की, भाई गर्लफ्रेंड लेके आया है। तो भाई बाइक लगाता हूँ मैं यहाँ पे, और आप देख सकते हो भाई व्यू देखो आप। देखो भाई क्या गजब के नज़ारे हैं यहाँ से, बहुत ही गजब के नज़ारे भाई। और अपनी जीटी देखो भाई क्या जोरदार लग रही, देखो भाई कितना गजब का व्यू है। मैं इसका एक शॉर्ट्स बना लेता हूँ भाई। देख सकते हो भाई यहाँ से पूरा एरिया दिखता है। वो रोड भाई है बहुत नीचे जहाँ से हम आ रहे हैं, उस जगह से। तो ये मैं थोड़ी देर में शॉर्ट्स बना लूँगा अपने बाइक के लिए। पहले आप इस जगह को देख लो भाई, ये देखो कितना अच्छा सनसेट पॉइंट है। इससे अच्छा और क्या होगा, जहाँ पे हम पहले से ऊपर और नीचे जाते देखें। देखो इस डॉगी को खेल रहे हैं, वो लड़की का तो नहीं छूट गया भाई ये कहीं। और भी लोग हैं इधर उधर बैठे हुए हैं भाई, कई कपल आते हैं पता नहीं कहीं भी छुप जाते हैं इधर उधर। पर भाई ये बहुत बेस्ट है, अभी थोड़ी देर बाद इसका व्यू और इसका लुक और इन्हेंस होते जाएगा भाई। उधर देख रहे हो अब, एक पहाड़ के पीछे दूसरा पहाड़ है, दूसरे के पीछे तीसरा, ऐसा है। पता है नहीं इस गोप्रो का कितना विजिबिलिटी है कि आपको ये उतना क्लियरिटी दे पा रहा है या नहीं जितना मैं देख पा रहा हूँ। तो आप देख सकते हो सनसेट होने वाला, और क्या मस्त व्यू दिख रहा है भाई। मैं भी आपको अपने बाइक के साथ दिखाता हूँ। बाइक को यहाँ लगाना पड़ेगा क्या, यहाँ नहीं लगाते, यहाँ से भी आएगा। हाँ भाई क्या फ्रेम है भाई, देखो कितना अच्छा है भाई। आप देख सकते हो कि ये सनसेट होने वाला है, और ये व्यू पॉइंट देखो, देख रहे हो। तो अब भाई मैं यहाँ से निकलूँगा क्योंकि अब थोड़ा अंधेरा हो जाएगा। तो अब हम मिलते हैं गाइज नेक्स्ट व्लॉग में। अगर ये व्लॉग आपको अच्छा लगा तो भाई प्लीज़ इसको लाइक करना, कमेंट करना, और अगर आप न्यू हैं तो भाई प्लीज़ इसको सब्सक्राइब भी कर लेना। तो वो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट व्लॉग में। टिल देन ओवर एंड आउट। वो जल जाएगा भाई, तू बहुत तेज़ गर्म रहता है वो, देख नहीं रहा है भाप आ रहा है पूरा। हाँ यूट्यूब चैनल का नाम है भाई ओन मेटल। लाइव फुल दबा के करेंगे। तो तुम लोग का आवाज़ सुनाओ इसका, सुनाइए तो एक बार। ठीक आवाज़ है एकदम। चलो बाय बाय। ठीक है, थैंक यू भाई, बाय बाय भाई।